जो है लगभग 65 डिग्री ईस्ट और लैटीच्यूड 30 डिग्री नॉर्थ में अभी ट्रॉप के रूप में देखने को मिल रहा है उसके साथ साथ जो पहला वाला जो पश्चिम विक्षोभ है उसके साथ जो इंड्यूस साइक्लोनिक सर्कुलेशन है जो कल पश्चिमी राजस्थान के ऊपर दिख रहा था वही आज हरियाणा के ऊपर लगभग समुद्र तल से एक किलोमीटर ऊपर देख रहे हैं इसके चलते ये पश्चिम विक्षोभ के चलते जो पश्चिमी हिमालय रीजन है उसमें तेईस तारीख तक हमारा बूंदाबांदी होने का चांसेस है वही उसके साथ साथ जो 22 और 23 तारीख में जो उत्तर पश्चिम भाग के मैदानी इलाकों में भी बूंदाबांदी का पूर्वानुमान किया गया है और ख़ास करके ये पश्चिम विक्षोभ के प्रभाव में जो न्यूनतम तापमान है खास करके जो उत्तर पश्चिम भाग है उसमें मैदानी इलाकों में दो डिग्री तक चौबीस घंटे में तापमान बढ़ने का संभावना है उसके बाद धीरे धीरे तापमान सब्सिक्वेंट जो आने वाले चार दिन में दो से चार डिग्री तक न्यूनतम तापमान में गिरावट देखने को मिल सकते हैं वही हमारा पूर्वी भारत में अगर बात करें तो दो से तीन डिग्री तक हमारा अगले आने वाले तीन दिनों में न्यूनतम तापमान में बढ़ोतरी देखने को मिल सकता है लेकिन उसके बाद जैसे ही ये पश्चिम विक्षोभ आगे बढ़ेगी उसके साथ साथ तापमान जो है दो से चार डिग्री में गिरावट लगभग देखने को मिल सकता है वही अगर देश के मध्य भाग का बात करें आने वाले चौ घंटे में तापमान में ज़्यादा चेंजेस देखने को नहीं मिल सकता है लेकिन उसके बाद तो तापमान है दो से तीन डिग्री तक यहाँ पर भी गिरावट देखने को मिल सकता है वही जो अगर हम बात करें खास करके महाराष्ट्र इलाका में उसमें लगभग आने वाले 24 घंटे में तापमान में ज़्यादा बदलाव नहीं देखने को मिल सकता है लेकिन उसके बाद दो से तीन डिग्री तक गिरावट देखने को मिल सकता है वही गुजरात रीजन में खास करके आने वाले चौबीस घंटे में जो है न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री तक गिरावट देखने को मिल सकता है उसके बाद उसमें ज़्यादा चेंजेस बदलाव नहीं देखने को मिलेगा जो पश्चिम भिक्षो के चलते खास करके आने वाले चौबीस घंटे में अगर बात करें तो हमारा मुख्य रूप से जो है हिमाचल प्रदेश उत्तराखंड हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश ये सभी इलाकों में थंडा स्टम्प लाइटनिंग के साथ बूंदाबांदी देखने को मिल सकता है उसके साथ साथ जो है हमारा अगर जो आसाम मेघालय में कुछ इलाकों में खास करके आसाम नॉर्थ ईस्ट आसाम और उसके साथ अरुणाचल प्रदेश में ये सभी इलाकों में भी ठंडा स्टम्प लाइटनिंग के साथ बारिश देखने को मिल सकता है अगर घने कोहरे की बात करें तो सबसे घने कोहरे के प्रभाव में अगर हम पूर्वी उत्तर प्रदेश में कुछ कुछ इलाकों में जो घने से अति घने कोहरे देखने को मिल सकते हैं उसको देखते हुए ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है वही हमारा खास करके राजस्थान और पश्चिमी उत्तर प्रदेश उसके साथ साथ बिहार उड़ीसा झारखंड पश्चिम बंगाल सब हिमालयन वेस्ट बंगाल और आसाम मेघालय और नागालैंड मणिपुर त्रिपुरा ये सब इलाकों में भी हमारा खास नाग करके घने कोहरे देखने को मिल सकता है उसको देखते हुए येलो अलर्ट जारी किया गया है उसके साथ साथ जो दक्षिण तमिलनाडु इलाका है खास करके उसमें कुछ इलाकों में हमारा थंडास्टम लाइटनिंग एक्टिविटी भी देखने को मिल सकता है और डे टू में खास करके बिहार में कुछ इलाकों में ये घने कोहरे के चलते हमारा जो है कोल्ड डे यानी कि स्थित दिवस देखने को मिल सकता है उसको देखते हुए येलो अलर्ट जारी किया गया है अगर हम खास करके ये पश्चिम विभाग के प्रभाव के बाद खास करके अगर देखा जाए तो हमारा जो है जम्मू कश्मीर हिमाचल प्रदेश ये सब इलाकों में हमारा काफ़ी तापमान में गिरावट देखने को मिल सकता है उसको देखते हुए हम शीतलहर यानी कोल्ड वेव कंडीशन के लिए तेईस और चौबीस के लिए वार्निंग जारी किया गया है उसको येलो अलर्ट में अंतर्भुक्त है और हिमाचल प्रदेश में खास करके और कोल्ड डे कंडीशन भी देखने को मिल सकता है घने कोहरे का अगर बात करें तो राजस्थान उत्तर प्रदेश उसके साथ साथ बिहार पश्चिम बंगाल सब हिमालय में वेस्ट बंगाल और उड़ीसा ये सभी इलाकों में घने कोहरे देखने को मिल सकता है उसको देखते हुए येलो अलर्ट जारी किया है और तेईस तारीख को डे टू में भी हमारा मुख्य रूप से बिहार में भी कोल्ड डे कंडीशनर देखने को मिल सकता है अगर हम 24 तारीख का बात करें मुख्य रूप से जैसे भी बोल रहा था कि जम्मू कश्मीर हिमाचल में कोल्ड वेव कंडीशन जारी रहेगा लेकिन हमारा जो वो फॉक कंडीशन का उसमें काफ़ी इंप्रूवमेंट होगा खास करके उत्तर प्रदेश में कुछ इलाकों में घने कोहरे देखने को मिल सकता है पच्चीस तारीख से मुख्य रूप से जो वार्निंग है खास करके उत्तर प्रदेश में कुछ इलाकों में एक दो स्थानों में घने कोहरे देखने को मिल सकता है बाकी किसी भी इलाक़े के लिए देश के किसी भी इलाके के लिए भारत मौसम विभाग तरफ से कोई वार्निंग जारी नहीं किया गया है हाँ छब्बीस से लेकर अट्ठाईस तक देश के किसी भी हिस्से के लिए कोई वार्निंग नहीं है